أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله. امید ہے سب خیریت سے ہوں گے. آج انشاءاللہ سب تک ہم بات کریں گے تھری پیس لون کی. بیمبر دوپٹہ ہو جائے لیکن دوپٹہ بھی امبرائڈڈ ہو جائے, شفلی بھی بولتے ہیں اس کو, چکن کاری بھی بولتے ہیں. شلٹ بھی پلین نہیں ہوگی, سیلف ڈیزائننگ ہوگی شلٹ کے اندر بھی, فیبرک بہترین یوز کروایا گیا ہے. انشاءاللہ بن نصار کا ہی یہ مال ہوگا, اللہ کی رحمت سے آپ کو پسند بھی آئے گا. ٹوٹل ڈیزائن اس میں 10 ہیں لیکن والیوم 9 کا لانچ کریں گے, وہ بھی انشاءاللہ آپ کو ساتھ ساتھ بتائیں گے. دیکھیں ہوتا یہ ہے کہ جب بھی مال تیار کرواتے ہیں نا, جو بھی پروسیسنگ کرواتے ہیں ان کو تو زیادہ بہتر پتا ہے, کبھی بھی پراپر آپ کی میجرمنٹ آ ہی نہیں سکتی. میجرمنٹ سے مراد کوانٹیٹی کہہ لیں آپ. یہاں بل فرض میں کہتا ہوں جی یہ والا ڈیزائن ہے نا 5000 میٹر پہ لگا دیں, دوسرا ڈیزائن بھی 5000 میٹر پر ہی, لیکن جب مشین کا کام ہوتا ہے پرنٹنگ کا پروسیسنگ کا تو کچھ ڈیمیج بھی ہو جاتے ہیں, جس وجہ سے کمپلیٹ ریشو نہیں آئے گی. مینس یہ کہ میں کہتا ہوں جی بل فرض میں نے آرڈر تو دیا تھا جی لائک ایس 3000 سوٹ ہیں یا 5000 ہیں وٹ ایور, تو وہ برابر آئیں گے سب, ایسے نہیں ہوتا. اس لیے اس ویڈیو میں بھی ڈیزائن آپ کو 10 دکھائیں گے, سوٹ آپ کو 9 آئیں گے, 9 کا ہی والیوم بنایا ہے. دوپٹہ اگر آپ اس کو غور سے دیکھیں گے تو فلی امبرائڈڈ ہوگا, چکن کاری بھی بولتے ہیں اس کو, انکلوڈنگ بورنگ ہے. جیسا کہ آپ یہ دیکھیں گے ٹائی اینڈ ڈائی لک تو دے رہا ہے یہ دوپٹہ, ساتھ اگر آپ دیکھیں گے تو یہ جو بورنگ ہے یہ شفلی کلب ہوتی ہے اسی ٹائم ہی ہو جاتا ہے ساتھ ہی. انشاءاللہ کوالٹی عید کے لحاظ سے بہترین ہے, پرفیکٹ ہے. یہ جی ان کا ٹروزر آ جائے گا, ٹروزر کی میجرمنٹ بھی آلموسٹ 2.5 میٹر ہی ہوگی, 2.25 میٹر نہیں ہوگی. کناری اگر آپ دیکھیں گے اس کی تو یہ اوپن ٹچ دے رہا ہے, لیکن یہ روٹین وائز ہی فیبرک ہوتا ہے, ایسے ہی کسی پہ نہ ریڈ لایا کریں جی اچھا اوپن کناری ہے یہ ہے, تو وہ ہے روٹین وائز فیبرک ہے. سیکنڈ ڈیزائن یہ والا آ جائے گا. اچھا اس کی میں آج نا جب لڑکے اس کی پیکنگ کر رہے تھے اس ٹائم دیکھا تھا, تصویر میں دیکھیں گے تو دوپٹہ بہت بلیک نظر آ رہا ہے, میں بھی کیمرے میں بھی نظر آئے لیکن اتنا بلیک ہے نہیں, گرے شیڈ دے رہا ہے. تو اس بات سے بھی پریشان نہ ہوئیے گا جی, دیکھیں گے تصویر میں وہ دوپٹہ ہے آپ نے گرے بھی لوا دیا ہے نہیں. بتانے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ ہے تو وہی ہے, لیکن احتیاطاً ویڈیو میں بھی کلر کا فرق آ جاتا ہے. فیبرک اگر آپ یہ قریب سے دیکھیں گے نا لائٹ کلر زیادہ کلیئر نظر آ رہا ہوگا, یہ جس کو ہم ڈابی بھی بولتے ہیں, یہ جو کراس بنے ہوئے ہیں سیلف ڈیزائننگ کے لیے, یہ فیبرک کے اندر ہے تو پلین سے تو ایکسپینسو ہوتا ہے, اور الحمدللہ ہم نے پوری کوشش بھی یہ کرنی ہوتی کہ یونیک ورائٹی ہی آپ کے لیے لے کے آئے. انشاءاللہ آپ کو یہ کوالٹی بھی پسند آئے گی. ڈیزائننگ بھی ٹائی اینڈ ڈائی میں ڈیمانڈ بھی تھی جی, ٹائی اینڈ ڈائی میں ہی بنوائیں وہی دیں. اگر آپ دیکھیں گے تو نیک اس کا پرنٹڈ ہے, کیونکہ فیبرک میں بھی غور سے دیکھیں گے تو ڈیزائن آلریڈی بنا ہوا ہے, دوپٹہ وہ پورے کا پورا امبرائڈڈ ہے, شفلی بھی بولتے ہیں اس کو, تو اتنا زیادہ ہیوی کرنے کا مقصد نہیں بن رہا تھا, جس وجہ سے اس کو پلین ہی رکھا ہے. ویسے بھی یہ جو پلین ہے یہ میرے خیال سے تو رچ لک دے گا, اچھی کوالٹی بنی ہوئی ہے, کیونکہ دوپٹہ اس کے ساتھ آ جائے گا امبرائڈڈ والا جس کو چکن کاری بھی بولتے ہیں. یہ ویسے امبرائڈڈ مشینوں کا نہیں ہے, یہ والا مال شفلی مشینوں پہ دوپٹہ تیار ہوا ہے. اب یہ میں نے رکھا ہے شلٹ کے اوپر, اس طرح آپ کو کلیئر نظر آ رہا ہو جو یہ سارا جال بنا ہوا ہے, اور یہ بورنگ بھی ہے. پہلے والے کی بورنگ مختلف تھی, اس کی بورنگ مختلف ہے. اس کا مطلب یہی ہے کہ یہ جتنا سارا بنا ہوا ہے نا, دیکھیں پرنٹ اس کے اوپر آیا ہے دھاگے کے اوپر ہی, تو اس کا مطلب بھی یہی ہوتا ہے کہ پہلے وائٹ دھاگا یوز کیا گیا ہے را فیبرک کے اوپر, اس کے بعد یہ پرنٹڈ ہوا ہے. تو یہ سارا دوپٹہ ہی اسی طرح آ جائے گا, ٹروزر سب کے پلین ہی آ جائیں گے, 2.5 میٹر ہی ٹروزر کی کٹنگ ہوگی. پرائس پہلے یہی ڈیسائیڈ تھا کہ 1900 ہی اس کی رکھیں, کچھ دوستوں نے پوچھا بھی تھا, ان کو بھی جب کال وغیرہ پہ بتایا ہے تو 1900 ہی بتایا تھا, لیکن یہی ڈیسائیڈ کیا کہ اس کی 1850 پرائس رکھیں گے. انشاءاللہ انشاءاللہ کوالٹی آپ کو بہت پسند آئے گی, کوالٹی کے حساب سے پرائس بہت مناسب ہے. ایک ڈیزائن جی یہ والا آ جائے گا, اگر آپ اس کو غور سے دیکھیں گے, میں بھی آپ کو کیمرے میں بھی یہ شو ہو رہا ہو
ये वाले जो मोटिव बने हुए हैं ये एम्ब्रॉयडर्ड है, लेकिन ये एम्ब्रॉयडर्ड नहीं है। पहले भी मैंने एक वीडियो में अर्ज की थी, ये वाला एक सॉफ्टवेयर है उसकी वजह से ये इस तरह प्रिंट शो होता है। जैसा कि ये बैक साइड भी देखेंगे इसी तरह ही शो हो गया, लेकिन ये होता प्रिंटेड है, लेकिन शो ऐसे होता है जैसे ये एम्ब्रॉयडर्ड है। जस्ट ये कमाल है डिजिटल मशीन का, उसमें जो सॉफ्टवेयर अप टू डेट है, मेरे सुनने में तो यही आया था 2021 में ये सॉफ्टवेयर अपडेट किया गया है, 20 के लास्ट पे हो गया। बहरहाल है यूनिक आइटम। दुपट्टा इसका ये वाला आ जाएगा। अगेन अर्ज करता चलो, दुपट्टे सब के ही शिफली वाले होंगे, बोरिंग करवाई गई है, 50 नंबर ऑलमोस्ट बैम्बर हो गई। क्वालिटी अल्हम्दुलिल्लाह आपको पता ही बिन नसार की ठीक होती है, हमें तो यही पता है, आगे आप बेहतर ज़्यादा बताएंगे। अपनी तरफ से भी हमारी कोशिश यही होती है कि क्वालिटी पे कंप्रोमाइज ना किया जाए। इस डिज़ाइन को भी अगर आप देखेंगे, लाइट कलर है, सेल्फ डिजाइनिंग क्लियर नजर आएगी। जो भी सेल्फ डिजाइन वाला फैब्रिक होता है वो रूटीन वाइज जो फैब्रिक होता है उससे एक्सपेंसिव होता है, डिजाइनिंग भी बेहतरीन है, इंशाल्लाह आपको पसंद आएगी जी। स्टैम्प्स बिन निसार की लगी होंगी। इसको भी अगर क्लोज भी देखेंगे तो ये सारा चैकेट लो नजर आ रहा है, सेल्फ डिजाइनिंग में ही है फैब्रिक, मतलब ये कि ये फैब्रिक के अंदर ही है। जब लूमों पे फैब्रिक तैयार होता है उसी पे ही ये करवा दिया जाता है, उसके बाद नहीं है, मींस ये जो प्रिंटेड में नहीं है सेल्फ डिजाइन। ये जी इसकी बैक साइड आ जाएगी, साथ इसके स्लीव्स आ जाएंगे। फिनिश इसको काफी सॉफ्ट लगी हुई है, ईद के लिहाज से बेहतरीन वैरायटी है जी। प्राइस भी बहुत मुनासिब है। देखें एक अर्ज ये भी करता चलो, हम रिप्लिका का काम नहीं करते और ना ही रिप्लिका को कंपेयर किया करें। उस लिहाज से अगर इसको आप कंपेयर करेंगे तो आप बहुत बड़ी मिस्टेक कर रहे होंगे। इसको आप दुपट्टे के मैं उल्ट करके दिखा देता हूँ, ये सारा जाल बना हुआ है, इस तरह आपको ज्यादा क्लियर नजर आ जाएगा, लेकिन परेशान ना होइएगा, ये दुपट्टा उल्ट किया हुआ है। इसको सिर्फ दिखाने के लिए कि ये सारा जाल एम्ब्रॉयडर्ड बना हुआ है इसके ऊपर ही है। प्राइस मुनासब तरीन रखी गई है। ये जिसका ट्राउजर आ जाएगा, अब करते हैं इसकी प्राइस की बात। एक सूट की प्राइस 1850 होगी। जिन दोस्तों को फोन पे अभी 1900 बताया था उनसे माजरत है, एक सूट की प्राइस 1850 होगी। 9 सूट का वॉल्यूम है, डिजाइन 10 है, लास्ट पे जो 2 डिजाइन होंगे उनमें से कोई भी एक डिजाइन आ जाएगा आपको। वजह यही है जैसे मैंने पहले बताया है, जब भी प्रोसेसिंग करवाएंगे इक्वल क्वांटिटी नहीं आती हर डिजाइन की, इक्वल क्वांटिटी तभी आएगी। बिलफर्ज हमसे कोई माल लेता है कि मुझे 100 सेट भिजवा दे, उसको हम जो 100 डिब्बे भिजवाएंगे उसमें सारे ऑलमोस्ट सेम होंगे, लेकिन जब हम खुद बनवाएंगे या कोई भी प्रोसेसिंग करवाएगा उसके लिए ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि जितना जितना उसको रिक्वायर्ड है उतना उतना फैब्रिक ही बनेगा, ऐसा नहीं होता। ये जी बैक साइड है, साथ इसके स्लीव्स आ जाएंगे, डिजाइन अल्हम्दुलिल्लाह हटके हैं। एक सूट की प्राइस 1850 होगी, 9 सूट का ये वॉल्यूम होगा जो बन जाएगा 16650 का, 500 अगेन करता चलो 500 कुरियर चार्जेस होंगे ऑल ओवर पाकिस्तान। तो ये एक सेट जिसमें 9 सूट होंगे, दुपट्टा फुली एम्ब्रॉयडर्ड होगा, ये बन जाएगा 17850 में। जो भी दोस्त हजरात लाहौर वाली शॉप से या फैसलाबाद वाली शॉप से बाय करेंगे कुरियर चार्जेस बियर नहीं करने पड़ेंगे। वेबसाइट पे ऑर्डर कोशिश किया करें, खुद दे दिया करें, आपसे भी रिक्वेस्ट है। वजह यह है कि जैसे पहले वॉल्यूम लॉन्च किए थे काफी कंप्लेन आ रही है जी, हमने ऑर्डर भी बोला हुआ था लेकिन स्टॉक खत्म हो गया है, ये तो अल्लाह की रहमत है, खत्म हो जाता है। हम कहेंगे हमारा माल बहुत अच्छा है, हमारी प्राइस बहुत अच्छी है, ऐसे है तो वैसे है, लेकिन उससे भी जो आला बात होती है वो अल्लाह की रहमत है जिस वजह से माल सेल हो जाता है। एक डिजाइन जी ये वाला आ जाएगा, कलर भी लाइट है, लाइट करवाने की वजह भी यही होती है कि आपको क्लियर नजर आ जाएगा सेल्फ डिजाइनिंग क्या है, लुक भी ये रिच दे रहा है मेरे ख्याल से तो। बाकी वल्ला आलम जी जितने भी डिजाइन देखे हैं टाई एंड डाई में आ जाएंगे, मतलब एक शेड नहीं है, मल्टीट्यून में आ जाएगा माल। दुपट्टे सबके बैम्बर के हैं, शिफोन नहीं है, शिफोन वो जो सर पे नहीं टिकते, ये बैम्बर होता है अच्छी क्वालिटी में होता है। एक अर्ज ये भी करता चलो, जो शिफोन होती है ना रिप्लिका वगैरह के साथ लगती है उस पर डिजिटल प्रिंट नहीं होता,
अगर कुछ वैसे करते भी हैं लेकिन वो हार्ड हो गया, वो लुक ही नहीं दे रहा वो। इसकी अगर मैं उल्ट साइड दिखाऊं तो ये भी आप देखेंगे दुपट्टा सारा जाल बना हुआ हो गया। तो इस पे ये जो बैम्बर होती है ये सॉफ्ट होती है शिफोन की निस्बत, जो रूटीन वाइज रेप्लिका में यूज होती है शिफोन, उससे ये जो बैम्बर होती है ये सॉफ्ट होती है और एक्सपेंसिव भी होती है। एक डिजाइन ली ये वाला आ जाएगा, कोशिश करेंगे सब डिजाइन ही आपको दिखाएं। डिजाइन ये भी बहुत खूबसूरत है, इंशाल्लाह आपको पसंद आएगा। मैं बात कर रहा था वेबसाइट पे ऑर्डर प्लेस करने की, देखें www.binnasar.com आप ओपन करेंगे तो स्टॉक सामने शो हो जाएगा। जैसे ही आप उधर देखेंगे मतलब न्यू अराइवल पे तो ये वाला स्टॉक भी होगा। आपने जैसे ही तस्वीर के ऊपर क्लिक कर दें या नीचे ऐड टू कार्ट होता है उस पर क्लिक करेंगे तो वो आपसे पूछ लेगा जी कंटिन्यू की ऑप्शन आ जाएगी, चेकआउट की ऑप्शन आ जाएगी। जैसे ही आप चेकआउट करेंगे तो आपके सामने एक परफॉर्मा आ जाएगा जिसके सबसे ऊपर आपका मोबाइल नंबर या ईमेल पूछी गई होगी, उसके बाद आपका नाम होगा, उसके बाद आपका एड्रेस होगा, फिर ऑप्शनल एड्रेस भी होता है वो ना दें कोई मसला नहीं है। उसके बाद नीचे सिटी नेम आ जाता है, सिटी नेम लिखेंगे तो पोस्टल कोड होता है, जिनको नहीं अपने सिटी के पोस्टल कोड का पता वो जस्ट 0 लिखते हैं। जैसे ही आप कंटिन्यू करेंगे उसको तो आपके सामने एक इनवॉइस बन के आ जाएगी, उसको अच्छी तरह देख लें कोई गलती तो नहीं की आपने। जैसे ही वो ओके हो गया वो फिर आपसे पूछेगा कैश ऑन डिलीवरी वाली ऑप्शन हमने ऑलरेडी ऑटो की हुई है क्योंकि हम जितना माल भिजवाते हैं कैश ऑन डिलीवरी पे भिजवाते हैं। तो उसको जैसे ही आप देखेंगे तो उस कंटिन्यू कर देंगे, उसके बाद फिर वो कंप्लीट ऑर्डर हो जाएगा, आपके सामने भी कंफर्मेशन मैसेज आ जाएगा और आपको मोबाइल जो दिया होगा उस पर भी होपफुली मैसेज आ जाता है। ये वाला डिजाइन भी टाई एंड डाई में है, ऊपर से आप देखेंगे तो डार्क शेड है, नीचे जाएंगे तो लाइट शेड में आ जाएगा। फैब्रिक सबका वही है जो शुरू में आपको बता दिया था, फैब्रिक के अंदर ही डिजाइनिंग होगी, सेल्फ डिजाइन भी बोलते हैं, डाबी भी बोलते हैं। तस्वीर के ऊपर जो मेंशन करवाया गया है वो यही लिखवाया गया है डाबी लोन। दुपट्टा इसका भी आप देखेंगे तो उसी अंदाज से हो गया, ये जी दुपट्टे की उल्ट साइड है। उल्ट साइड दिखाने का मकसद भी यही होता है कि यहाँ पे डिजिटल प्रिंट तो होता नहीं है तो क्लियर नजर आ जाता है काम कितना हुआ है। ये जी इसकी उल्ट साइड है, सीधी साइड देखेंगे तो ये आ जाएगी। दूसरा जो डिजाइन है वो ये वाला होगा। अब ये अर्ज मैं कर दूं, एक अर्ज और करनी है आपसे, अब ये ना फरमाइएगा जी ये वाला कर दें या वो रहने दें, ये नहीं होता। जो भी होगा इन दोनों में से एक सूट आपको आ जाएगा। बनवाना 10 का ही वॉल्यूम था लेकिन 9 का बनेगा, प्राइस एक सूट की 1850 होगी, 9 सूट का वॉल्यूम 16650 का बनेगा, 500 ऑलमोस्ट ऑल ओवर पाकिस्तान कोरियर चार्जेस आ जाएंगे, तो ये एक वॉल्यूम 17150 में बन जाएगा। ये इसकी फ्रंट साइड आ जाएगी, साथ इसकी बैक साइड होगी और साथ ही इसके स्लीव्स आ जाएंगे। डिजाइनिंग अल्हम्दुलिल्लाह अपनी तरफ से तो पूरी अब कोशिश कर रहे हैं और अल्लाह का शुक्र है इस दफ़ा कंप्लेन भी नहीं आएगी, डिजाइनिंग अच्छी नहीं है। लास्ट डिज़ाइन ये वाला दिखा दें, ये तो सबको आएगा इंशाल्लाह, बहुत खूबसूरत डिजाइन था, यही डिसाइड किया था कि ये लास्ट पे दिखाएं। अगेन अर्ज करता चलूं, एक सूट की प्राइस 1850 होगी। अच्छा एक रिक्वेस्ट और भी करनी है, कुछ कस्टमर आते हैं जी आउट ऑफ सिटी से, काफी दूर से भी आते हैं, वो ये फरमाते हैं जी देखें हम इतनी दूर से आए कुछ तो लेस करें। अच्छा ठीक है, वो भी अपनी जगह पे राइट है। अब कुछ कस्टमर आते हैं फैसलाबाद से, देखें जी हम आपके शहर के हैं हमें भी कुछ लेस करें। देखें मैं बारहा अर्ज कर चुका हूँ इस मामले में, इस चीज पे नाराज ना होइएगा क्योंकि आप बड़े एक मोहब्बत से तशरीफ लाते हैं शॉप पर, इधर आके हम कहेंगे नहीं हमने 1 रुपया भी कम नहीं करना तो आप भी डिसहार्ट होते हैं, लेकिन आप ये माइंड बना के आया करें प्राइस लेस नहीं होनी। इसका मतलब है कि हम यार जो ऑनलाइन दिखाते हैं जो बतला रहे आ नहीं सकते उनसे ज्यादा कमाएंगे या उनसे हम अच्छा सलूक नहीं कर रहे, ऐसा नहीं, सबके लिए सेम प्राइस है। आप 10 सेट मंगवाएं, 15 सेट मंगवाएं या 1 सेट मंगवा लें, प्राइस पे कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा।
प्राइस पे तो कॉम्प्रोमाइज तब करें ना जी कि हमने प्राइस बहुत ज्यादा रखी होती है। अब देखें रूटीन वाइज आप भी बाजार जाते हैं, देखें भी हमें भी अंदाजा है ये वाला हम 2000 में भी निकालते हैं तो अल्लाह की रहमत से ये सेल होना था, ये नहीं कि नहीं होना, लेकिन हमने ऑलरेडी शायद ही कोई ऐसा वॉल्यूम हो जो लॉन्च करने से पहले हमारी आपस में डिबेट ना होती हो कि नहीं यार प्राइस इसकी और कम रखें, ये करें ऐसे करें। ये आपको तो नहीं इतना आइडिया होगा क्योंकि आपने जस्ट वीडियो देखनी होती है, हमने कोई भी वॉल्यूम निकालना होता है, इवन के जब माल खरीदते भी हैं, रॉ फैब्रिक है, प्रिंटिंग है, एम्ब्रॉयडरी करवाना है, हर चीज़ को हम मद्देनजर रखते हैं। वजह क्या होती है कि आप लोगों की खिदमत में बेहतरीन से बेहतरीन क्वालिटी लाएं, मुनासब से मुनासब प्राइस पे लाएं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, हमें इस चीज़ का बड़ा अच्छे अंदाज से अंदाज़ा है कि यार अब कस्टमर्स को उसके डोर स्टेप पे, बेशक वो शॉप है या घर पे हैं, उनको इंतहाई मुनासिब तरीन प्राइस पे बेहतरीन क्वालिटी मिल रही है अल्हम्दुलिल्लाह। इसी के साथ इजाज़त दें, खसूसी दुआओं की इल्तिजा है, रमज़ान शरीफ भी है, ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करें। एक अर्ज़ और, जो भी इधर तशरीफ़ लाते हैं रिक्वेस्ट है, देखें इधर अल्हम्दुलिल्लाह सबके रोज़े होते हैं तो ज़्यादा तंग ना किया करें। प्राइस जितना भी आप कहेंगे, यहाँ तो मुझे कोई बंदा बताया ना जो कहता हाँ जी मैंने आधा घंटा बहस की थी फिर मैंने प्राइस कम करवा ली, ऐसा नहीं होता। तो आप ये माइंड बना के आया करें जी बिनसार वाले इस मामले में सख्ती करेंगे, ये वैसे सख्ती नहीं है, ये कॉमन सेंस की बात होती है। जैसे मैंने इसका पहले बताया है कि 1850 रखी है प्राइस, 2000 भी रखे अल्हम्दुलिल्लाह ये सेल होना है, लेकिन हमने 1850 क्यों रखी है कि यार कस्टमर को मौके ही ना मिले वो आके डिबेट करे, अल्लाह का नाम लेके अल्लाह तवक्कल करके, जरूरी नहीं हमें देखें, अल्लाह पे तवक्कल करके ले लिया करें। इंशाल्लाह इंशाल्लाह अल्लाह के रहमत से आपके काम में बरकत ही बरकत होगी। जिसको भी आगे आप सेल करें ट्रू एंड फेयर होके बता दिया करें जो भी क्वालिटी हो। दुआ में याद रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।